अरे पण सो हे माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सभी। आई होप ठीक होगे और ठीक होने भी चाहिए। सो फाइनली आपकी बहन आप सभी के कमेंट पर लेके आ गई है एक और धमाकेदार प्रैंक। सो आज का प्रैंक का टॉपिक बहुत ही खास है। હું તને એક વાત કહું, મને પૈસા આપ ને થોડા। एक सेकंड। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। તો મને દો। गोदी में बिठा ले रे बाबा। सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ। मम्मी तो पैसा दे दे ना, तो पद में रह नो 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 नो। पैसा दे थोड़ा। मार दीदी भाई। हाँ जो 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 बेचारी नबड़ी केटली पड़ी गई तो पादी पादी। बुरा लगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अरे पण मैं बेहवा हमारा जाती थी। वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं नहीं दीदी I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit card. तो बेहवा नहीं मस्त नहीं जाता। क्यों रे? मस्त बेहवा जाना। मस्त फिट है यार। हाँ तो तब बजा। हसी बात की थी दवा करी दी छे। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता। मगज फरी गयो मारो। मगज फरी गयो एम तो। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। હા શ્વાસ નથી લેવાતો। હું ખાઈને આવી છું। બસ લઈ લીધો મને। હે હવે તો હાથે મમ્મી ક્યાં છે લે। તો પછી એમ ન હોય થોડુંક તમારું હમણાં ગરી દીવાનમાં I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the. મમ્મી नो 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 नो। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। લે તમારે
फाइनली दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताना। लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो आए तो आप तक पहुंच जाए। तो मिलती हूँ आपको ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ। और मैंने ये स्क्रीन पर दे दिया है मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का आईडी, तो इस पर भी फॉलो कर लो। तो मिलती हूँ आपको ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।